नमस्कार। बहुत दिन हो गए, वायरल नहीं जा रहा कुछ लोगों का, जैसे कफ, फीवर। बहुत दवाई खा ली, ठीक नहीं हो पा रही बिल्कुल भी। तो क्या करें? सबसे पहली बात, आपको दिन में 3 बार भाप लेनी है, जो बहुत ज़रूरी है, और 3 दिन तक लेनी है। साथ में कुछ होम्योपैथिक दवाइयाँ हैं, जैसे ये है दवाई बेलाडोना 30, 2-2 बूंदे दिन में 3 बार, और एक दवाई है ड्रोसेरा 30, 2-2 बूंदे दिन में 3 बार लेनी ही लेनी है। कुछ और दवाइयाँ भी हैं जिसको मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप में डाल दिया है। अगर किसी को ज्वाइन करना है तो लिंक दे रखा है मैंने, उससे ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद।